जीरो सब्सक्राइबर आप जे फास्ट सब्सक्राइब जे अच्छी सी तरफ गोटे आईफोन 16 कवर कौन कवर आईफोन 16 विथ चार्जर ना हम यहाँ पे पार ही कर रहे थे। गोटे मुझे देख तुम आशिक ना परिचित तुम थैंक यू। और सी गोटे छाड़ तो जय जगन्नाथ साइने वेलकम बैक टू अनदर वीडियो वेलकम बैक टू एपिसोड 2। तो आम यहाँ गोटे रूम नहीं कल तो देखिए दी रूमटा ये रूम प्राइस हूँ 1000 टका नॉन एसी आज एसी नौ आम 1250 टका तो आम एसी नेलुनि कहीं एमती भी ठंडा पाग था ये आम 3 जन शोई पड़ू सीमा मु कवि और कल रात तो वीडियो एंड करने मन नहीं खाई पूरा एकाथर एति जोर से हालिया होकर आसलु पूरा शोई पड़लु और तोफान बाबू रेडी हो गलानी आज हम कौन जा आज कौन बा से चित्रकूट वाटरफॉल नायगरा आ गोटे बाहुली कौन तीर एग्जैक्टली दैट्स व्हाट आई वांट नीरव कोठी जा हमें जाऊँ बर्तमान पूरी पूरी आम सब पूरा रेडी हो बसले आ टाइम हो गलानी 6:10 सॉरी 6:15 हो गलानी पूरी ही वीडियो देखिए अलग अच्छा अलग पूरी तो 6:20 गला लेट करानी कारण आज टोटाल ट्रावेल करार अच्छी 300 किलोमीटर हाँ टोटाल ट्रिप सह एकाथरिक तो लेट करानी बाहर जा ना लेट हो गला पुणी आसला बेलू काली भाई राति हो पुणी खाइला बेलू असुविधा गोड़ पेन हो अंटा पेन हो कल देह एत किसी पेन है तो ठीक अच्छे तो चलो डायरेक्ट देखा जाएगी मोटोव्लॉगिंग सेटअप रे यहाँ जयपुर सिटीर मेन रोड यहाँ पूरा तो यू आमको जावाक पड़े 100 किलोमीटर 120 किलोमीटर जावाक पड़े चित्रकूट आग चित्रकूट जारी बर्तमान टाइम आप देखिए 6:30 मोर टार्गेट रखी थी 6टा बेलू बाहर अधघंटे लेट है तो सेमती मुझे भी कही कारण अधघंटे तो लेट होमी बाहर बाहर सकाळर पूरा सुनेली किरण पड़ी एपट साइडटा सीटा हूँ कोरापुट पहाड़टा यहाँ आम जाऊँ बर्तमान बोरीगुमा रोड जोटा कि भवानीपाटना बलांगीर रोड रे ये रोडटा टे ओडिशा सेक्शनटा मुझे जानी पूरा भल अच्छी कारण मुझे 2 वर्ष तले जो आसी तो से ओडिशा सेक्शनटा बहुत बढ़िया था टे छत्तीसगढ़ भर पशिगला एत भल रोड ना तो देखिए अब 2 वर्ष कौन छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट कौन डेवलपमेंट कर जना पड़ी आमको मो छाईटा देखिए मिस्टर शिव साई ओहो प्रधान मो छाईटा लोकेशन का आसू पूरा फोटो उठा रोड साइड रे ही पड़ला जो फोटो ये उठाला और जगटा देखी दिंतु कौ टाइप रही जयपुर आमर बोईपारीगुड़ा गला बेलू बाटर पड़ला आउ रेडी जा तार गंजीटा देद केतटा सार्ट चेंज कर उठेलु ये बोईपारीगुड़ा ये आमको बाँ को जबार अच्छी सीधा गले सेपट हूँ नवरंगपुर एपटा हूँ रायपुर जगदलपुर सब ये चलू देखिए टिफिन करिया 7:30 है ना जाओ जगदलपुर जाके टिफिन करले हम पोहा टी आज खाया हम बहुत दिन है पोहा खिया है नाला आज टे पोहा खिया हम इटू जगदलपुर हूँ 61 से चित्रकूट हूँ 40 किलोमीटर कोटपाड़ 27 किलोमीटर कोटपाड़ आमर लास्ट पूरा एपट साइड लास्ट सिटी रायपुर 300 तो रायपुर जन चाहिए आराम से आसपार तो रायपुर एठू पाख भुवनेश्वर बर्तमान आम आसिक कोटपाड़ टाउन में पहुँचीगलु आठू आमको पाखापाखि 60 आज सका उठिक आसलु आम 40 किलोमीटर आसलु 40 से 10 50 किलोमीटर आम आसलु मैंने 50 किलोमीटर को आसको आमको 2 घंटा लगे 1.5 घंटा प्लस लगे फटो फटो उठा उठी कर सब कर तो किसी देखिए ब्रेकफास्ट ये करदे खाया देखिए
ଇଟଲି ଅଛି ତ ଉପମା ଅଛି। ଯଦି ଏବେ ଆସୁଛନ୍ତି ଆପଣ ଏଇଠି ଆପଣ ଏଇଠି ଖାଆନ୍ତୁ, ଭଲ ଟେଷ୍ଟ ଅଛି। କେଉଁ ଜାଗା ଏଇଟା? ଏଇଟା ହେଉଛି ଆରେ କୋଟପାଡ଼। ହଁ କୋଟପାଡ଼। କୋଟପାଡ଼ ଏଇଟା ସରି ପଛରେ ମୁଁ ଶୋଇପଡ଼ିଥିଲି ତ କାର୍ରେ ସେଥିପାଇଁ ଦେଖୁନ ମୁହଁ ଧୋଇଥିଲି ତ ଏଇଟା ଇଟଲି ପୁରୀ, ଏପଟେ ବରାକୁ ଗାରି କୁହନ୍ତି ବ୍ରହ୍ମପୁର ଭାଷାରେ, କିନ୍ତୁ ସେମ୍ ଟେଷ୍ଟ। ଗାରି ଭାବି କିଛି ଖରାପ ବ୍ୟବହାର କରନ୍ତୁନି, କିନ୍ତୁ ବରାଠୁ ବରା ଗାରିରୁ ହିଁ ବରା। ଆସିକି ପହଞ୍ଚିଗଲୁ ଆମର ଛତିଶଗଡ଼ ଓଡ଼ିଶା ବର୍ଡ଼ରରେ। ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ, ଏଇଟା ହେଉଛି ଛତିଶଗଡ଼ ଓଡ଼ିଶା ବର୍ଡ଼ର। तो चेकिंग फेकिंग इट हुए। मैं देश प्यारी की पावन धारे में आपका स्वागत करता हूँ। छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडली। तो बर्तमान आम छत्तीसगढ़ हो गला, ठीक अच्छे। तो एठू जगदलपुर डिस्टेंस हूँ 20 किलोमीटर। तो चलो जीवा जगदलपुर डायरेक्ट। आम ए जगदलपुर टाउन छाड़लु और जगदलपुर एठू के 35 किलोमीटर अच्छे। अब चित्रकूट आसिक आम पहुँच गलु। एंट्री पाँचटा बाइक कर दियो, 5टा बाइक। तो ये आमर नौ 20 टଙ୍କା पर बाइक हिसाब से देखले तो फोटो। आईटा हूँ पार्किंग तार। एपटा हूँ बाइक पार्किंग। आमर ये पार्किंग हो गला। तो पार्किंग करके जा भितर को यहाँ हूँ एंट्रांस और सेपटा हूँ कार पार्किंग थिला। तो जा भितर देखिया एक्सपीरियंस नवा। मुझे आसती थे बहुत बढ़िया जगटा, सकाल सकाल बहुत बढ़िया लगे। तो दीपर भ्यूटा देखिया कौन केमी अच्छे और जा भितर को जा देखिया जाइए यहाँ हूँ एंट्रांस करू करू आमर गोटे मंदिर अच्छी शिव मंदिर। पानी ना हाँ आम आसला जो पानी आसला ये वाटरफॉल पछपटा तार गोटे अलग प्रकार भ्यूटा देखा आपको नहीं आगे को। ये सब कंस्ट्रक्शन चलती, होटेल फोटेल सब कंस्ट्रक्शन चलती। हाँ आगू चलनु देखे गोटे भ्यूटे। तो पूरा खरा हो शिव जोर से से खरार नीर मोर आम चल चल जाऊँ। तो ये हूँ शिव आ पछपटे हूँ चित्रकूट, या पछपटे शिव आ पछपटे शिव आ पछपटे चित्रकूट। आपने आसी पारे शिव को साइड करी चित्रकूट देखी पारे। यहीपटे जापे यहीपटे टे आपको डेवा पड़ो टे। ये हूँ पबी जाऊँ यहाँ देखिपे चारिआड व्यू। यहाँ मुझे आपन को दूर देखी किंतु एबे एक्चुअली चित्रकूट आपड़ देखिपे पुआ साइड भाई भाई साइड। यहाँ हूँ चित्रकूट एत सुंदर वाटरफॉल को यही टोका कौच कि बोटिंग करनी खरारे देखु माने माने कहूँ गरम लगे से जगह रो मुझे फोन कर। अरे ये बहुत न्यूज ये भाई देखो यही जगह आम जीवु ए तोफान किंतु जीव ना ना जूम हम देखी पारे जूम हूँ 2x नहीं गला आम जी कैपेसिटी से अनुसार। आपड़ जदि वीडियो देखुं मोर भी गोटे वीडियो चैनल खोल यूट्यूब चैनल खोला चाहूँगी, सपोर्ट करिए। आपने सपोर्ट करेंगे
फास्ट सब्सक्राइबर सेकंड सब्सक्राइबर सी थर्ड आमर फोर्थ सब अच्छा ये बड़ा सब्सक्राइबर ये गोटे सब्सक्राइबर आमर कैमरा बुले ये कौन मौसी क्या है ये टिकुर टिकुर टिंकू ना गोटे गोटा ये मौसी देसन आमर कौन गोटे टिकुर ये खाई देखे देखो हाँ खाऊ टिकुर चाउल गुंडे खाली टेस्ट करने खाईदेलु से मैंने मुझे चाउल को पूरा भल से पालस कर देकी चीनी पकई देकी सेमित फ्रीज कर दौरान हाँ बा एपटू जाऊँ जो तलू को बोटिंग फोटिंग तो तारी जस्ट पछपटे बोटिंग कराया भ्यूटा देखो पूरा ए स्पाइडरमैन बड़ा स्पाइडरमैन ऊपर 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 बड़ा स्पाइडर पूरा स्पाइडरमैन अबे क्या केड़े केड़े होइछन कि रे हां आपण एई पटे देकी जिबे एडी होटल रे आपण रही परिबे एई पटे देकी जिबे देखंतु हमर सहित दुईटी आस्तेले जाउचंती जणे सीमा से होची ताकू जानिचंती आशिक ना रे से परिचित सीमा हमर सीमा गोटे मुह देख तुम आशिक ना रे परिचित तुम ओ थैंक यू आ सी गोटे माँ छाड़ सी गोटे गालुआ जाऊँ आगे जाऊँ टाइप रे पलटुची गालो ना किए अच्छे एमती आप तलक जाऊँ पड़ो ये कौन गरम यहीपर तलक जाऊँ पड़ो आप चाहिए एठी भी नहीं पारे विभिन्न जिनस घर कौन जिनस जोर भी पड़ो माने पूरा यही पाखे कह पड़ो पूरा देखो यही सीढ़ी रे आपड़ जापरेंगे जदि आप मोटा जदि अच्छा ताहले आसतु मोटा थिले इटा डे मोटा थिले एपण आसी पारिबे अरे पादटा केंति पकौ जदि न आसी पारिबे भी ऊपर हेई सही बोट रे आगे गोटे आपण धर भी मोटा लोक जदि किए आसचंती आपण जदि न जाई पारुचंती बोट रे आगे गोटे अच्छी छकटे छाड़ी दब नहीं नेचर ट्रायल देखि पड़ती बेटा आमे आसिला पर एटा आमे आसिला पर जीवो तो आपण जे फास्ट सब्सक्राइब जे अछंती से जे तरफ गोटे आईफोन 16 कवर कौन कवर आईफोन 16 विथ चार्जर विथ ई सिम और जहाँ भी अपना बेनिफिट ई सिम भी ई सिम भाई आ सहित आपण आग को देखु बहुत सारा ऑफर आसो तुम शिवर मोर ए गोटे अलग जगार छत्तीसगढ़ चित्रकूट जगार आगे दुई भाई जाऊँगी ता आगे आमर बैंकर ग्राम्य बैंक टोका माड़ी चलती आगे आके समय गले आपण भल व्यू देख पाइबे खाली टिके खाली आपण भी संजम कौन कहलु देखु आपण मिनिमम 50 टंकार चित्रकूट बुली पारे जदि न आसुँच आसतुनि ताले भिकारी सब 50 टका जब लाइफ खर्च करें ताल तुम ताल भी यूट्यूब चैनल भी देखनी आमर देखो देखो 50 टंका सारिक आम आसू एत बाट देखिपे ये देखो यहाँ हूँ तले तलर भ्यूटा देखो केमी आ तलू जब आप वाटरफल को देखते तो कौ टाइप आसी देखो भयंकर पूरा है बोटिंग कराया सब 50 टका ला पर हेड 50 टका ला ना मिनिमम आप सका जलखिया जदि गोटे दिन मिस करदे 20 टकर आउ 20 टका मिसेक आसिकी आसिकी जगार आनंद नहीं पारे जल्दी आसतु कौन लिमिटेड टाइम ऑफर मोर गोटे सांग को डाकी बहुत आसी पार्ला भल लगे न आस ये वीडियो ताको शेयर करा हो ये वीडियोटा मु ताकू ता पई ही
नीरा आमर वीडियो ब्लॉग चैनल नुआ गोटे चैनल खोल से बस देखुची ये टेंशन अच्छी सी जीव बोली सी मैंने अध घंटा लाइट नगमग है गोटे बॉडी बुझीपारूनी नीर कौन है जे पहुँची कि पहुँची टोटाली है हनी सिंह आम ये इन्स्पिरेसन पूरा प्राइवेट मैंने प्राइवेट टंका बनी देछ आम एकाधर आउ कहीं ना भाई वो व्यू देखना है नहीं तो मु मुताबिक पैसा दीच आम पूरा एकाधर हाँ किस दिन पूर्व मत शिव ए भिड छाड़ा किंतु एबे मु एई जगह ही अच्छी देखु अच्छी ना गाधेवार किसी प्लान नथिला आगे देखिला परे आमे सेंटर गाधे साललोनी ओ भाई खतरनाक भाई मु पूरा होता है मानो मोबाइल आसिला ना लागो मैं मुझे सीटा लुचै देल मते रेकमेंड करिवार देखा वाटर बॉय देखा अच्छी आगे देखु ये पिलाटी एबे किछि टाइम माने अध घंटा पूर्व गोटे वीडियो देखिए ये पिलाटी कहला आसबनी किंतु एबे साइड रे बई देखु ये देखु ये भाई देखु भाई भाई टिए हाँ छाड़ा छोड़े आगे देखु बता बेटा देखु पूरी कही आम चित्रकूट आसगल पूरी कही चित्रकूट आसगल आम कौन थे वाइड एंगल पोर्ट्रेट याट प्राइवेट याट ना हम यहाँ पे पार ही कर रहे थे एंजॉय लाइफ इज टू शॉर्ट टू एंजॉय योर लाइफ एंजॉय योर लाइफ आमर सब मैंने बोटिंग वोटिंग सब सरीगला प्राइवेट बोटिंग आउ नीर पूरा पानी केमी सब आसला आप वीडियो देखिले आउ पानी केमी मैंने सब ये कराला बेड़ा भल मोर वाटरप्रूफ कैमेरा था यहाँ आउ से 360 देखा पड़ो चलुची ऑन हो ठीक ठाक अच्छी तथापि एन यूज करी टे सुखी जाओ टे समय छाला यूज करी आउ एपिसोड 1 जो सॉरी एपिसोड 2 टा ये एंड करदेवी नेक्स्ट आमर ये अच्छी तीरथगढ़ जोटा कि आउ गोटे वीडियो देखिए कारण दुईटा जाक गोटे वीडियो देखला बेलू आप बहुत बड़ लेंदी हो तो से सकाशु आउ गोटे नेक्स्ट वीडियो से पकेबी देन से एपिसोड 3 आईटा एंड तो मुझे आपको इनफर्मेशन देदेली सब किसी माने एते ये भी नहीं आउ कि आपको माने किसी रेस्ट्रिक्शन भी नहीं वर्षा दिन टी ट्राए करेंगे आसबेनि कहीं ये बोटिंगटा वर्षा दिन बंद हो ठीक अच्छे तो यहीटा था वीडियो आई होप कि यू एंजॉयड माय वीडियो यदि वीडियो भल लगी कौन सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब करंतु आउ मोर यूट्यूब चैनल जल्दी आसी भाई बहुत जल्दी कौन 10K रे जल्दी हो 10K रे मो तरफ गोटे छोटिया पार्टी मो तरफ पर्सनाल
Thank you for watching. Stay. Shiva says. କ୍ୟାମେରା ସିଆଡ଼େ କେମିତି ବୁଲେଇ ଦେଉଛୁ ହଁ କହ Thank you for watching. Por fin te conseguí y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla, mamacita, vámonos.